करनाल ब्लॉक के जिम्मेवार सदस्यों ने सच कहूं से बातचीत में बताया कि जैसे ही उन्हें करनाल के रावर गांव के पास नहर टूटने की सूचना मिली तो वे तुरंत सहायता के लिए घटनास्थल पर पहुंचे। जिम्मेवार सुभाष इंसा, शिव कुमार इंसा, सुनील इंसा, पप्पी इंसा इत्यादि ने बताया कि करीबन 1000 के नजदीक डेरा सच्चा सौदा के सेवादार घटनास्थल पर मौजूद हैं और वे खास तौर पर रावर गांव को बचाने में लगे हैं। इसी के साथ डेरा सच्चा सौदा के सेवादार प्रशासन के साथ मिलकर बांध बांधने के लिए लगातार सेवा कार्यों में लगे हुए हैं। नहर टूटी है उसकी तैयारी चली हुई है और बहुत से सभी प्रशासन के लोग भी हमारे डेरे सच्चा सौदा से भी यहाँ पर उनके